A leader does more than just lead. A leader inspires. It is the leaders of the day who hone the skills on which the organization of tomorrow thrives and continues to grow. And if you translate this to a country, you will find that the scope and need for effective leadership expands manifold. This is the theme of the first set of panelists, and they're looking to explore this, actually translating vision into reality. What should leaders do? So with that, if I can invite our panelists for the first round of discussions. Mr. Amitabh Kant has been one of the key drivers of some of Brand India's most recognizable campaigns, Make in India, Incredible India, God's Own Country, and he's currently steering the National Institution for Transforming India as its CEO. Ms. Zia Modi, a corporate lawyer par excellence, commands a team of 400 legal professionals and is at the forefront of not just the legal issues of the day, but every important debate. Baba Ramdev is a household name. He's the force behind the big FMCG disruptor, Patanjali, a yoga guru also known for his work in Ayurveda, agriculture, and politics. And Ms. Naveen Surya is one of the pioneers of the less cash drive and currently drives financial inclusion for the underbanked and unbanked population. Just a quick programming note for all our audience members. This panel will entail voting. The voting meters have been placed in front of your seats, so please use that and vote in the time that has been provided. Ms. Bhattacharya, the floor is all yours. Namaskar, good morning. We are starting a panel which I hope will be extremely interesting, and not only that, will show us some of the paths to New India. To just give you a sense as to why we chose this panel, we have, first of all, Mr. Amitabh Kant. He is steering the Niti Aayog. Aaj ke din mein hamare jitne bhi policies hain, jo hum bana rahe hain desh ki hit ke liye, is pe inka bahut yogdaan raha hai. Aur agar hum log leadership ki baat kare ya employment ki baat kare, इन्हीं के हाथ में वो सारे पॉलिसीज बनेंगे जिससे ये संभव होगा. और अगर इंडिया को देखें, हमारे लिए जो समय बाकी है कि हम इसकी इसकी हेल्प से इसकी द एडवांटेजेस वी कैन गेट आउट ऑफ ग्लोबलाइजेशन, इसको लेके अगर हम लोग डेवलप्ड स्टेटस पहुंचना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे पास समय कम है. अगर समय कम है तो देश में किस चीज़ की ज़रूरत है? वी नीड एम्प्लॉयमेंट, वी नीड जॉब्स, we need people to be able to not only survive but to be able to improve their standards of living. Aur ye tabhi ho sakta hai jab hamari desh mein netritva dene wale bahut log ho. To aaj hum inhi se in teen bahut safal netritva dene wale logon se aur hamare policy banane wale logon se yahi hum log puchna chahte hain ki aap apne apne karobar kis tarah badhaye hain, इतनी बढ़िया बढ़ाए हैं, आप करके दिखाए हैं ये संभव है. तो यही हम लोग इन इन चारों से आज पूछेंगे. हम ये भी चाहते हैं कि हम अकेले नहीं पूछेंगे, आप लोग सब भी पूछेंगे. तो सारा काम मेरा नहीं है, आपका भी कुछ काम है, तो वो भी आप सोचते रहिए. मैं दो प्रश्न पूछूंगी तो मैं ये चाहूँगी कि आप लोग भी दो प्रश्न पूछें. तो उसी से अभी हम आरम्भ करते हैं. सर, वी विल स्टार्ट विथ ऑल ऑफ यू फर्स्ट. एक चीज हम जस्ट पूछना चाहते हैं, किसकी लीडरशिप स्टाइल आपको इंस्पायर करता है? कोई एक नाम. चारों को हम यह पूछना चाहते हैं तो हमें पता चलेगा कि किससे आप लोग इंस्पिरेशन लिए हो. तो आपसे शुरू करते हैं सर. मेरे विचार से तो देखिए, अगर पॉलिटिकल लीडरशिप देखें तो ओबामा वाज अ ग्रेट लीडर एज प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स. बहुत बढ़िया लीडर थे. और अगर बिजनेस लीडरशिप देखें तो मैं बिल गेट्स बहुत बड़े इनोवेटर थे, बहुत अच्छे लीडर थे और सोशल डेवलपमेंट के क्षेत्र में भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं. तो पॉलिटिकल लीडरशिप और अभी देश में, हमारे देश में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की लीडरशिप में बहुत विजन और करेज ऑफ कन्विक्शन के साथ काम किया जा रहा है. सर, थैंक यू. सो वी गेट 3-for-1 ओवर हियर. थैंक यू सर. सर, आज प्रथम तो मैं सबको प्रणाम करता हूं और आप सबको मेरा सुप्रभातम.
जब ताली बजाना है तो जोर से बजा लीजिए, इसमें फायदा होता है। क्योंकि हम लॉस एंड प्रॉफिट गिन करके कोई चीज करते हैं तो ये फायदे का काम है। दरअसल आज जिस मुकाम पर हूं वहां मैं कभी पहुंचूंगा ऐसा सोचा नहीं था, इसलिए मेरे सामने कभी भी कोई कॉर्पोरेट जो है वो मेरा आइडियल नहीं था। पॉलिटिक्स जो है मेरा स्वभाव नहीं है, वो मेरा आपद धर्म है, इसलिए उसके बारे में भी एकदम से जीरो था। हम छोटे बच्चे थे तब हमको लोग चिढ़ाया करते, कभी कोई थोड़ा बड़ा काम करने की सोचा हाँ तो बोले टाटा बिरला बनेगा। अब हम ये टाटा और बिरला की धरती पर आप यहाँ बैठे हैं। मेरे सबसे बड़े इंस्पिरेशन महर्षि दयानंद सरस्वती रहे हैं आध्यात्मिक जीवन के, और सार्वजनिक जीवन के सबसे बड़े इंस्पिरेशन सरदार वल्लभ भाई पटेल। मैं वैसे गर्म दल का आदमी हूँ और स्वदेशी की प्रेरणा मुझे महात्मा गांधी से मिली, और मैं किसी भी इंडिया के पॉलिटिशियन को उस अर्थ में नहीं देख पाता था कि जिस पर मैं बहुत भरोसा कर सकूं। पहली बार मैंने ज़िंदगी में दो आदमियों पर बहुत भरोसा किया है, नरेंद्र मोदी जी और अमित भाई शाह जी। और बस आगे एक ही सपना है कि मेरी ज़िंदगी के आगे 50 साल बाकी हैं। वैसे आपको तो एक साल एक्सटेंशन मिल गया। तो उन 50 सालों में मैंने सोचा है मैं करीब 1,00,000,000 रुपए की चैरिटी इस देश में कर करके जाना चाहता हूँ, और इसके लिए मैंने साधु भेष में पहली बार सारी परंपराओं को तोड़ करके इस क्षेत्र को चुना। और बस ज़्यादा इंस्पिरेशन अंदर से लेता हूँ क्योंकि बाहर के लोगों ने मुझे बहुत कोसा है साधु होकर के ये क्यों और ये क्यों, तो बस इतना ही कहूँगा। मेरी मूल प्रेरणा अंदर की है, क्योंकि मैं जिस पृष्ठभूमि से आया हूँ मुझे वहाँ आइडियल कौन होता है, आदर्श क्या होता है, ये शब्द का ही नहीं पता था। धन्यवाद। सो आई थिंक इन करीब 17 साल के मेरे कैरियर में मेरी खुद की स्टाइल काफ़ी चेंज हुई और बहुत कुछ सीखने को मिला है, और मेरा कंक्लूजन ये रहा है कि एक मैनेजमेंट के क्षेत्र में आज के दिन में कोई भी एक लीडर आइडियल नहीं हो सकता आपके लिए। बहुत सारे लीडर में कुछ ना कुछ स्पेशल होता है तभी वो उस मुकाम पे पहुँचते हैं, और जो सिचुएशन होती है अलग अलग उसमें आपको डिफरेंट स्टाइल आपको यूज़ करना और उसको अडोप्ट करना आना चाहिए। और अल्टीमेटली एक वर्ड जो इवेंचुअली इवॉल्व हुआ डिफरेंट लीडरशिप स्टाइल में कॉल्ड सिचुएशनल, जैसे अभी मैं सिंपल एग्जांपल लूँ, यहाँ पे खुद जो भी मेरे पैनलिस्ट हैं वो मेरे से बहुत बड़े लीडर्स हैं अपने क्षेत्र में, और उनकी खुद की अपनी स्टाइल है, जैसे आपकी और जिया जी की आई थिंक इज़ अ वेरी असर्टिव स्टाइल, वेरी डिफरेंट वे ऑफ हैंडलिंग सिचुएशन, काफ़ी अलग अलग तरह के जो सिचुएशंस आती हैं आप लोगों के पास, चाहे वो पॉलिटिकल हो, चाहे वो गवर्नमेंटल हो, चाहे पॉलिसीज हो, चाहे लोकल हो, चाहे ग्लोबल हो, आपने उसको बहुत ही शांति से हैंडल किया है और अपनी कंपनियों को आगे बढ़ाया है, और जो जहाँ पे कोई नहीं सोच सके। अब जैसे बाबा जी है यहाँ पे, आई थिंक उनकी स्टाइल एक इन्फ्लुएंसिंग स्टाइल रही है, वो जब आता है जब आप में खुद में जो आप कर रहे हो उसमें पूरा बहुत हाई बिलीफ हो, उसमें कन्विक्शन हो, और आपका अटेम्प्ट जो है वो बहुत ऑनेस्ट हो, तो उनका एक जो सेल्फ बिलीफ है वो सबको दिखता है, और वहाँ से एक ह्यूज मास इन्फ्लुएंस क्रिएट होता है, जिससे वो कुछ भी करें वो पूरा इन्फ्लुएंस उन पे आता है। अमिताभ जी हैं, हालांकि उनके बारे में मेरा इंट्रैक्शन अभी रिसेंटली थोड़ा बहुत हुआ है, बट आई हैव सीन स्पीकिंग, जिस तरह से वो कम्युनिकेट करते हैं, जिस तरह से वो बात करते हैं, जिस तरह से वो स्पेसिफिक पॉइंट्स को डिफरेंट सिचुएशंस में हैंडल करते हैं डिफरेंट पॉलिसी मेकर्स के साथ, आई थिंक वो एक उनका बहुत बड़ा स्ट्रेंथ रहा है। तो मेरे लिए मुझे तो लगता है मैं अभी भी स्टूडेंट हूँ लीडरशिप का, और वी ऑल हैव टू कीप ग्रोइंग इन लीडरशिप, तो मेरे लिए इट्स अ सिचुएशनल, एवरी सिचुएशन एवरी लीडर आई मीट आई लर्न समथिंग, एंड आई थिंक वी हैव टू यूज हर डिफरेंट सिचुएशन में डिफरेंट स्टाइल को यूज आज के दिन में करना ही पड़ता है। बहुत बढ़िया आंसर, लेकिन बहुत पॉलिटिकल आंसर। नहीं, वैसे ये बड़ा भी उत्तर है, हमारे गुरुजी हमें हमेशा कहा करते थे मधुग्रही बनो, माने छोटा छोटा आपको हर दिन सीखने को मिलता है जी। तो इसलिए मतलब ये करेक्ट आंसर भी है एक रूप में, और थोड़ा डिप्लोमेटिक भी है जी। तो
करेक्ट इस अर्थ में कि आपको हर कदम पर कुछ ना कुछ किसी न किसी से सीखने को मिलता है, तो उसको अपना इंस्पिरेशन बना ले। वेरी क्विकली बींग अ लॉयर, माई रोल मॉडल्स आर बाय एंड लार्ज फ्रॉम द लीगल फ्रटर्निटी। सो आई थिंक इफ यू आस्क मी द वन पर्सन हु आई फॉलो ट्रैक एंड लुक अप टू, शी इज द जस्टिस ऑफ द यू एस सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया कॉल्ड रूथ गेडर गिन्सबर्ग। Phenomenal lady, shorter than me, and with an intellect that is completely fierce. She has made a huge impact on the Supreme Court and therefore on the rest of the world for legal jurisprudence. India mein, you think of Justice Chandrachud, you think of Justice Bhagwati, both giants in their field of jurisprudence. I personally draw a lot of inspiration from my own father, who's a lawyer. And if you ask me where I learn disruptive lessons from and how to use them or not use them, I would look at Steve Jobs. Great, thank you. So now the audience can do a little work. We will put up over here 5 traits, and I want you to vote for which one you think is the most important trait in a leader. So the first one is clear vision. If you can have the question up, please. Can you have the question? Yeah, so there it is. The second one is strong communication skills. Third one is courage to take decisions. And fourth is a collaborative nature. Now, what amongst these 4 do you rank as the number one quality that you would like to see in a leader? Voting pads there on your chair. Okay. So we find, I think, the leader is courage to take decisions. Okay. So at the end of the day, I think courage is the main component that we have talked about. So just to go back to the panel, Zia, you have created a behemoth in the area of corporate law. And being one of the areas that is male-dominated in India, how did you, as a woman, how did you actually go about doing this? What are the tips that you learned, and maybe you can share one or two with the audience? How did you display that leadership and what did you do? I think by and large I forgot to remember I was a woman. And pretty much required the system to listen to me for what I was saying rather than who I was. And I think it was not easy, and sometimes it is still not easy, although it's much better. But I think that, you know, it's a slower journey for women in the legal profession, even today. Lekin, we've had our successes. I think it's just a question of the client believing that you are capable. He would rather today have an intelligent woman than a stupid man. Let's put it that way. What he wants is his work to get done by the best. And so I think the more an organization showcases their best talent, and if those best talent happen to be women, that is how I think, at least in our firm, we've managed to get nearly 50% of our partners, which is the key, not lawyers. 50% of our partners are women. That's the key. Oh, great, wonderful. I think that deserves a hand. So I think what I get from your thing is that whatever you do, you have to be the best. Okay? So I think that's very clearly something that we can take back. Swamiji, aap se puchna chahenge. Aapki jo company hai Patanjali, अभी एक ही साल में उसका टर्नओवर 5,000 करोड़ से 10,000 करोड़ से ज़्यादा हो गया है। खाली यही नहीं, आप जिनके साथ कम्पीट कर रहे हों वो सारे MNCs हैं, तो उनके पास जो पूंजी की सहायता है वो बहुत सारी है, और आप वैसे कुछ पूंजी से शुरू नहीं किए थे, शुरुआत नहीं किए थे। खाली यही नहीं, आप बहुत सारे जॉब्स क्रिएट किए हैं, जैसे हम लोग कह रहे थे, बहुत जॉब्स क्रिएट किए हैं, और आपकी जैसी इच्छा है कि आगे चल के भी आप बहुत कुछ करना चाहते हैं। तो इस जो ये जो आपकी यात्रा रही है, तो इसमें आप क्या कहेंगे, क्या चीज़ को लेके आप आगे बढ़े हैं? और हमारे यहाँ बहुत लोग बैठे हुए हैं जो करना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, क्या दिशा देंगे उन लोगों को?
मैंने अपना जो सेवा कार्य योग से शुरू किया और वहाँ पर भी शून्य से, मैंने एक ही चीज़ देखी, आप जो करें उसको समग्रता से करें, वस्तु व्यक्ति परिस्थिति सामाजिक आर्थिक राजनीतिक आध्यात्मिक परिवेश को देख करके एक समग्र और संतुलित दृष्टि के साथ जब आप आगे बढ़ते हैं तो चीज़ें खुद ब खुद होती जाती हैं। मैं संन्यास में आया तो संन्यास में एक तरह से एक अभिजात्य वर्ग का कब्जा था और मैंने उसको फेस किया। मुझे एक बार तो बहिष्कार का भी सामना करना पड़ा कि तुम कहाँ से आए, गांव के लड़के, तुम्हारा कोई बेस नहीं है, तो तुम कैसे योगी और सन्यासी हो गए। उस चीज में हमने शुरुआत की और धीरे धीरे आज मुझे 25 वर्ष हो गए मेरे सार्वजनिक जीवन के, मैं एक स्थिति में पहुंचा। एक ही चीज मैंने देखी, आपको अपने ऊपर पूरा भरोसा होना चाहिए और कभी भी कोई गलत साधन का आश्रय नहीं लेना चाहिए। कई बार हम बड़ा बनने के लिए गलत चीजों को साधन बना लेते हैं। तो मैंने जिंदगी में कभी भी कोई ऐसा कर्म नहीं किया कि जिस पर मैं मुझे पछतावा हो, मैंने ऐसा क्यों किया, और अच्छे काम के लिए कि मैंने ऐसा क्यों नहीं किया, ये दो पछतावे आखिर अंदर रहते हैं, तो उससे मैं बचा। फिर क्योंकि पूरी दुनिया तो आर्थिक चीजों को बहुत ज्यादा देखती है, हमने, मुझे याद है मैं जब पहली बार मुंबई आया था, हमने पतंजलि योगपीठ बनाना शुरू कर दिया था, 100 करोड़ का प्रोजेक्ट था, मेरे हाथ में 2 करोड़ रुपए थे, और आज करीब 10,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के हमने उनका यदि मूल्यांकन करें तो चैरिटेबल काम किए, और बस खुद ब खुद एक रास्ता बनता चला गया। एक ही हमने रखा, विकल्प रहित संकल्प अखंड प्रचंड पुरुषार्थ, जो एक बार निश्चय कर लिया उसे पीछे नहीं हटना, और उसमें किसी भी प्रकार की मेहनत, और वो मेहनत कई तरह से होती है, बौद्धिक भी होती है, सामाजिक भी होती है, आर्थिक भी होती है, राजनीतिक भी होती है, सारी मेहनत उसमें झोंक दी। कार्यम व साधेयम देहम व पातेयम। फिर ये जो शुरू हुआ पतंजलि आयुर्वेद का, हमें ट्रस्ट से अलग करना था इस कार्य को, और पहली बार हमको पूंजी की जरूरत थी करीब 500 करोड़ रुपए की, ये 10 साल पहले की बात है। अब 500 करोड़ की पूंजी हमें बैंक से चाहिए तो कम से कम अपने पास में भी जो है 100 करोड़ तो होने चाहिए। तो उसके लिए फिर हमने कुछ अपने परिचित लोग हैं, यहाँ पर भी कुछ उसमें बैठे हुए हैं, मनाज जी हैं, पित्ती जी हैं, तो इन लोगों से हमने किसी से 5 किसी से 10 करोड़ रुपये लिया। पहली बार मैंने 5 आदमियों से मदद ली है हिंदुस्तान में केवल इस कार्य के लिए। फिर एक फॉरेन में फैमिली रहती है सुनीता पोद्दार, उनसे हमने करीब 70 करोड़ रुपए, उन्होंने पर्सनल लोन दिया हमें, और हमने वो 500 करोड़ लिया, फिर वो 500 करोड़ चुका दिया। आज हम करीब 5,000 करोड़ के प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, जिसमें वर्ल्ड का सबसे बड़ा फूड पार्क हमने पहले हरिद्वार में खड़ा किया, दूसरा हमने असम में खड़ा किया, असम के आज़ादी के 70 सालों के बाद वहाँ को इतना बड़ा प्रोजेक्ट नहीं गया जो हमने खड़ा कर दिया है। फिर नोएडा नागपुर कुल मिलाकर के 5,000 करोड़ के हम प्रोजेक्ट कर रहे हैं। मुझे रत्ती भर भी इसमें कभी भी एक बार भी मन में नहीं आता कि एक सन्यासी होकर के 5,000 करोड़ का लोन ले रहे हैं, इसका होगा क्या, और इसको हम 2-3 साल में बैंकों का पूरा चुकता कर देंगे, और हर साल कम से कम 5,000 करोड़ की हम चैरिटी करेंगे आने वाले 1 साल के भीतर भीतर। सर ऐसा तो है कि बैंक को आपके पीछे अभी बैंक्स घूम रहे हैं, आपको बैंक के पीछे घूमने की जरूरत नहीं हो रही है, ये तो नहीं साधु होकर के कर्ज लेना और कर्ज ले करके और चैरिटी करना, लोग कहते हैं बाबा रामदेव का दिमाग खराब है, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होगी। सर नाउ आई विल कम टू यू, यू हैव हर्ड सम ऑफ दीज एंटरप्रेन्योर्स, लेकिन हमारी जो गवर्नमेंट है वो क्या कर रही है फॉर प्रोजेक्टिंग एंड हेल्पिंग दीज एंटरप्रेन्योर्स, नॉट ओनली दैट फॉर इनकल्केटिंग सच लीडरशिप एबिलिटीज इन आर पीपल, एज यू नो ऑल्सो दैट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू क्रिएट जॉब्स, एंड जॉब्स टू बी क्रिएटेड नीड्स मेनी मेनी लीडर्स, मोर द लीडर्स मोर द जॉब्स, सो वॉट इज द गवर्नमेंट डूइंग इन दिस एरिया। देखिए गवर्नमेंट बहुत चीज़ें कर रही हैं, पहले तो
एक तो बहुत बड़ा स्टार्टअप मूवमेंट गवर्नमेंट ने खड़ा किया है और गवर्नमेंट चाहती है कि बहुत डिसरप्शन हो स्टार्टअप मूवमेंट में, और इसके लिए कई चीज़ें हुई हैं कि हमारे स्टार्टअप्स ने भी बहुत बढ़िया काम किया और ख़ासकर एजुकेशन और हेल्थ के क्षेत्र में। हेल्थ के क्षेत्र में देखिएगा तो आप ये कॉन्स्योर मेडिकल है, मित्रा बायोटेक है, कई स्टार्टअप्स हैं जो कि सिलिकन वैली से हिंदुस्तान आई हैं और जिन्होंने कैंसर और स्टूल मैनेजमेंट के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम किया। और वेमेन एंटरप्रेन्योर्स, खासकर मीना गणेश को देखिए और शांति मोहन को देखिए, जिन्होंने औरतों ने बहुत अच्छा काम स्टार्टअप के मूवमेंट में किया है। और उसके अलावा हम लोगों ने अटल इनोवेशन मिशन के थ्रू स्कूल्स में डिसरप्शन करने की बहुत कोशिश की है। तो टिंकरिंग लैब्स, पिछले साल नीति आयोग ने 500 टिंकरिंग लैब्स की सहायता की थी, जहां रोबोट्स और 3D प्रिंटिंग मशीन्स हमने दिए, और इस साल 1000 स्कूल्स को हम टिंकरिंग लैब दे रहे हैं और करीब 20 इंक्यूबेशन सेंटर्स की सहायता की है। तो इसके अलावा ये जो स्टार्टअप इंक्यूबेशन सिस्टम के अलावा, अब आप मुद्रा लोन्स देखिए तो करीब 7.5 करोड़ लोगों को मुद्रा लोन दिए गए हैं, और ये शिशु और तरुण, और करीब एवरेज लोन जो है वो करीब 48,000 का आ रहा है, और 7.5 करोड़ लोगों को इंडिया एक एम्प्लॉयमेंट मिला है उसकी वजह से। और क्रेडिट गारंटी स्कीम जो MSME की थी, उसका बेस 2,500 करोड़ था, उसको बढ़ाकर 7,500 करोड़ किया गया, और उसमें लेंडिंग MSME सेक्टर का अगर उसके थ्रू देखते हैं तो जो लेंडिंग 2000 और 2013 के बीच में हुई थी और 2014 और 2017 के बीच में जो हुई है, वो करीब 2014 और 2017 के बीच की लेंडिंग करीब 58% ज़्यादा है, जबकि वहाँ 13 वर्ष हैं और यहाँ केवल 3 वर्ष हैं। तो जॉब क्रिएशन की जब बात आती है तो लोग लेबर ब्यूरो की स्टैटिस्टिक्स को देखते हैं। लेबर ब्यूरो की जो स्टैटिस्टिक्स है वो केवल 1.4% इंटरप्राइज को, हिंदुस्तान के केवल 1.4% इंटरप्राइज का सर्वे होता है। करीब 98.6% इंटरप्राइज को नहीं देखा जाता है। पर मैंने, हम लोगों ने अलग से जब नीति आयोग में देखा, रोड क्षेत्र, रेलवे क्षेत्र, पोर्ट क्षेत्र, एयरपोर्ट क्षेत्र, इन सब क्षेत्रों में बढ़ावत हुई है। EPFO का अकाउंट देखते हैं, ESIC देखते हैं, NPF पेंशन फंड्स के नए अकाउंट्स देखते हैं, तो इन सब में बढ़ावत हुई है। मेरे विचार से ये नहीं कि देश में जॉब्स नहीं हो रही हैं, देश में जॉब्स बन रही हैं, पर इसकी पेस को और एक्सेलरेट करना ज़रूरी है, और ख़ासकर इसके स्टार्टअप और डिसरप्शन के साथ और बढ़ावा देने की ज़रूरत है। तो मेरे देश में अगर जॉब्स बननी है तो और नई चीज़ें हमें स्कूल एजुकेशन को में बहुत बड़ा क्रांति लाने की ज़रूरत है, हमें क्रांति हेल्थ क्षेत्र में लाने की ज़रूरत है, न्यूट्रिशन क्षेत्र में लाने की ज़रूरत है, क्योंकि आगे चल के अगर 9-10% की ग्रोथ अगर देश में आएगी तभी जॉब्स बनेंगी। टेक्नोलॉजी का चेंज आएगा पर टेक्नोलॉजी को हमें एम्ब्रेस करना चाहिए, हम टेक्नोलॉजी के बिना तो आगे नहीं बढ़ पाएंगे। पर लेबर इंटेंसिव क्षेत्र बहुत ज़्यादा हैं, टेक्सटाइल्स, अपैरल, गारमेंट्स, फूड प्रोसेसिंग, जिसमें बाबा रामदेव जी ने इतना काम किया, गारमेंट्स में भी आ रहे हैं। हाँ, गारमेंट्स में अब तो ये जीन्स बनाने जा रहे हैं, तो ये तो लीवाई जीन्स को बीट करने जा रहे हैं साहब, और राल्फ लॉरेन को बीट करेंगे और गुच्ची बैग्स को बीट करेंगे, कर देंगे पक्का, आज ये घोषणा कर देते हैं मुंबई से। नहीं सर, लेकिन ऑरेंज कलर के होंगे या ब्लू कलर के होंगे सर? ये जितने भी विदेशी ब्रांड हैं उनसे बेस्ट होगी लुक में। थैंक यू। तो इनके जैसे अगर क्रांतिकारी लोग मिल जाए देश में और यंग बच्चे अगर देंगे तो देश में जॉब्स जरूर बनेंगे। एग्रीकल्चर में जो आपने फूड प्रोसेसिंग और एग्रीकल्चर, देखो मैं ये मानता हूँ कि इस देश में हमें एग्रीकल्चर हमारा कुल मिलाकर के 10% हम जो है फूड प्रोसेसिंग कर पाते हैं, और आप लोगों की जानकारी के लिए उस 10% में भी 3% पतंजलि कर रहा है। आगे हमारा लक्ष्य है कि हम आने वाले 2-3 सालों में करीब 5 लाख लोगों को जॉब दें, और कम से कम पूरे देश का जो अभी 3% पतंजलि कर रहा है तो आने वाले 2 सालों में हम 5% से, माने आधा इंडिया का फूड प्रोसेसिंग पतंजलि अकेला करे, इस स्थिति में हम पतंजलि को लाके खड़ा करना चाहते हैं। सो अनदर राउंड आई थिंक ऑफ अप्लॉज ऑन दैट इज रिक्वायर्ड।